نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین فرائض یا علم المیراث اس ٹاپک پر ہم نے ذوی الفروض یعنی جن کے حصے متعین کیے گئے ہیں ان کے بارے میں ہم نے معلومات حاصل کر لی ہیں پریکٹس کا دور چل رہا تھا آج کچھ چیزیں ہیں جو پہلے یاد دلاؤں گا آپ کو اور پھر اسی پر پریکٹس کریں گے ہم نے بار بار یہ بات آپ کو یاد دلائی کہ شوہر کو ہاف ملتا ہے اگر مرنے والی بیوی کی اولاد یا بیٹے کی اولاد ہو جسے فرائے وارث کہا جاتا ہے کہ اولاد نہ ہو تو اس کو آدھا ملتا ہے اور اگر اولاد ہو تو اسے 1/4 ملتا ہے بیوی کا معاملہ چاہے ایک ہو یا ایک سے زیادہ ان کو اگر شوہر کا انتقال ہوتا ہے تو 1/8 ملتا ہے اگر مرنے والے کی اولاد یا بیٹے کی اولاد یعنی بیٹا بیٹی پوتا پوتی اس میں سے کوئی بھی موجود ہو اور اگر نہیں ہے تو 1/4 ملتا ہے یہ چیز ہمیشہ یاد رہے پریکٹس میں بار بار چیز آ بھی چکی ہے اس کے بعد ماں باپ کے تعلق سے بھی ہمیشہ یاد رہے آج پریکٹس میں بہت زیادہ اس کو ہم لیں گے کہ اگر مرنے والے کے اولاد ہے تو ماں کو باپ کو 1/6 ملتا ہے ماں کو بھی 1/6 ملتا ہے باپ کو بھی 1/6 ملتا ہے بس فرق اتنا ہے کہ اگر بیٹا ہے یا بیٹا اور بیٹی دونوں ہیں یا پوتی ہے اور پوتا بھی ہے تو ایسی صورت میں باپ کو بھی ماں کو بھی صرف 1/6 ملتا ہے لیکن اگر صرف بیٹی ہے یا صرف پوتی ہے یا صرف بیٹیاں اور صرف پوتیاں ہیں تو ماں کو 1/6 ملتا ہے باپ کو بھی 1/6 ملتا ہے لیکن 1/6 کے ساتھ جو باقی بچتا ہے وہ بھی مال باپ لے لے اگر بچا تو مال باقی جو ہے باپ لے لے گا تو یہ یاد رکھنا رہتا ہے اگر مرنے والے کی اولاد نہیں ہے تو اس صورت میں ماں کو 1/3 ملتا ہے باپ کا حصہ متعین نہیں ہے بلکہ وہ باقی پاتا ہے جو بھی مال باقی بچے گا ورثہ کو دینے کے بعد وہ پائے گا اگر مسئلہ عمریہ ہے جس کو ہم نے بتایا کہ شوہر اور بیوی میں سے کوئی ایک ہو زوج ہو یا زوجہ اور ساتھ میں ماں باپ ہیں تو ایسی شکل میں شوہر یا بیوی کا حصہ اس کو دینے کے بعد جو مال باقی بچتا ہے اس میں سے 1/3 بیوی کو ماں کو دے دیں گے اور 2/3 باپ کو دے دیں گے اس طرح سے باقی ان دونوں کے درمیان تقسیم کر دیں گے اگر مرنے والے کے بھائی بہنوں میں سے 2 یا 2 سے زیادہ ہوتے ہیں تب بھی ماں کو 1/6 ہی دیا جاتا ہے دادی کا معاملہ بھی
ये है कि दादी को 1/6 मिलता है, चाहे वो दादी हो या नानी हो या दोनों हो, 1/6 में शरीक होंगी। उनके लिए कंडीशन ये है कि माँ मौजूद ना हो, माँ अगर मौजूद है तो उनको हिस्सा नहीं मिलता है। दादा का मामला भी वही है जो बाप का है, बस कंडीशन ये है कि दादा बाप के गैर मौजूदगी में हिस्सा पाता है, अगर बाप मौजूद है तो दादा को हिस्सा नहीं मिलेगा। ये एक तरतीब है, जहन में रखिए। एक अभी मुझे याद आया, एक पेपर हमारे एक बहन ने दिया था और वो पेपर मैं घर में भूल करके आ गया, वरना मेरा इरादा ये था कि जो मिसालें आज हम लेंगे उसमें वो मिसाल भी दे देंगे जो किसी बहन ने दिया था, वो मिसाल थी एक, उसको हल करने के लिए, तो मैं घर में भूल के आ गया, अभी मुझे याद आया। तो अगर वो लिख के दे सकती हैं, अगर मौजूद हैं लिख के दे सकती हैं तो दे दें, एक मिसाल हो, हम हल कर देंगे यहीं बोर्ड पे। ये मसाइल आम तरीके से पेश आते हैं जिनका हमने आज ज़िक्र किया, इसलिए इसकी प्रैक्टिस हम ज़्यादा करेंगे और आज कोशिश करेंगे कि आपके सामने इस तरह के मसाइल ज़्यादा प्रैक्टिस में आएँ ताकि वो हल करने की आपको आदत पड़ जाए। मरने वाले की बीवी है, माँ है, बाप है और एक बेटी है, मान के चलते हैं। हम पूछेंगे, अगर आप हिस्सा बता देते हैं तो हम समझेंगे कि अभी प्रैक्टिस सही चल रही है और आपकी प्रैक्टिस मुकम्मल हो गई, तो हम आइंदा हफ्ते हो सकता है नया सबक भी ले लें, जो है आगे का सबक। जल्दी तकसीम करना, हमारे पास भाइयों की ख्वाहिश है कि जल्दी हम तकसीम करना सीखना चाहते हैं, तो जल्दी आगे बढ़ जाएंगे जो है। जी, बीवी का हिस्सा 1/8, इसलिए कि बेटी मौजूद है, बेटी के होने की वजह से 1/8, उतना ही याद रखना रहता है, बेटी की वजह से बीवी को 1/8 मिलेगा। माँ का हिस्सा 1/6, बेटी सबके लिए आसान कर रही है मामले को, बेटी की वजह से 1/6, यही याद रखना है, बेटी की वजह से 1/6 मिलेगा। बाप को अभी छोड़ के बेटी का हिस्सा हाफ, इसलिए कि इकलौती बेटी है, इसको भी 1/6 प्लस अलबाप। ये है, शौहर का इंतकाल हुआ, बीवी है, ज़ौजा, माँ बाप नहीं है, दो बेटी है और एक बेटा है। इस तरह के मसाइल बहुत आते रहते हैं। ये मसाइल हल करने के लिहाज से आसान होते हैं, बस थोड़ी सी आपको तवज्जो देनी है। बीवी का हिस्सा 1/8, दो बेटियों का बेटा भी है, हाँ हाँ, दो बेटी हो एक बेटी हो, उसको हिस्सा कब मिलता है? जब बेटा मौजूद ना हो। यहाँ बेटा मौजूद है, यही बेटा उसका मुआसिब कहलाता है, यानी असबा बनाने वाला। तो हम क्या कहेंगे, इनके साथ ये क्या बन गए? असबा बन गए। बाकी जो है, अब जो बचेगा वो इनके दरमियान तकसीम किया जाएगा। ये मसाइल तकसीम के लिहाज से बहुत आसान होते हैं, मैं आपको तकसीम करके बताता हूँ जो बहुत ज़्यादा पेश आते हैं मसाइल, तकसीम के लिहाज से उतनी मुश्किल नहीं होते हैं, बहुत आसान होते हैं। अब देखिए, हमको तरीका तकसीम करना है, इसको कहते हैं असल मसला, फ़राइज़ की इस्तेलाह में 1/8 है तो यहाँ हम 8 लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद 8 में से 1/8 जब निकालेंगे तो 1 आएगा, बाकी बचा हमारे पास 7,
मैं गिनती वही इंग्लिश में लिखूं तो अच्छा है। अभी सात ये बाकी बचा है। अब हमको, हम मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कुछ भी एक तरीका था, 8 लाख मान लेते हैं या 10 लाख, जो भी चाहें आप एक मान ले सकते हैं। तकसीम कैसे करते हैं? अभी हमको ये सात दो बेटी और एक बेटे में तकसीम करना है। अब ये 8 असले मसला कहलाता है, इसको नीचे लिख देते हैं। ठीक है, उसके बाद बीवी का हमको हिस्सा निकालना है। उसके सामने एक ही है, एक रहेगा, जो भी तरीका होगा यहाँ लिखेंगे। अब कुछ एक मान लीजिए तरीका जो है जहन में, और मुझे बोलिए 8 लाख या 80 हज़ार हुआ या 8 लाख हुआ, कितना हुआ? बहुत आसान इस तरह से मसला हुआ ये। 1 लाख किसका हिस्सा है? बीवी का हिस्सा है। वैसे ये तो सिफर लिखना चाहिए, मैंने सिफर लिखा नहीं, वो अरबी का हो गया 1 लाख जो। अब हमारे पास 7 है तो कितने बचेंगे? 7 लाख। 7 लाख को हमें तकसीम करना है, इसको ये इसे। दो बेटियों और एक बेटे में तरीक़ा तकसीम करने का ये होता है कभी भी कि बेटे को भी आप बेटी मान लीजिए, लेकिन दो बेटी मानना पड़ेगा। तो ये दो बेटी हैं, बेटे को दो बेटी मान लिया तो कितने हो गए पूरे? 4 हो गए। अभी 7 लाख को 4 से हम तकसीम करेंगे, वो देख लीजिए। अभी तो आसान है मामला, कैलकुलेटर लगाएंगे और 4 से तकसीम कर लेंगे। मैं ऐसे ही तकसीम करता हूँ, वैसे आपके पास ये है तो आप तकसीम कर लीजिए, कोई मुश्किल नहीं। अभी हिसाब न जानने वाले भी कर ले सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं होता। अभी बस इसको लिख करके तकसीम का निशान करके आप 4 कर लीजिए, तो उसके बाद नतीजा आपके सामने आ जाएगा। अब जो है ये 4 हुआ, अब ये 30 हुआ, 4 7 28, 4 5 6 20, 1,75,000 हमने 4 से तकसीम किया तो ये हुआ। ये एक बेटी का हिस्सा है 1,75,000। दूसरी बेटी को भी सेम वही आएगा। अब देखिए मैं लिखता हूँ हर एक का हिस्सा, अब इसके बाद वाले खाने में। जब हम हल करते हैं तो ऐसे सबके खाने बना लेते हैं। बीवी का हिस्सा वही है 1 लाख, एक बेटी का हिस्सा 1,75,000, दूसरी बेटी का भी वही इतना हिस्सा आएगा, 3,50,000। ये लड़के का हिस्सा आएगा जो उसका डबल होगा। अब आखिर में जमा कर लीजिए पूरा, जमा करेंगे तो 8 लाख पूरा हो गया। फिर उसके बाद 5 5 0, इस तरह से उसे तकसीम कर लेते हैं। और ज़्यादा मसाइल आपको ऐसे ही आएंगे, इसी तरह के मसाइल आते हैं।
ऐसे ही चलकर तकसीम कर दिया जाता है। ज़मीन है, कोई भी चीज़ है, पहले उसकी कीमत पूरी लगा ली जाती है, उसी के लिहाज से उसको तकसीम करते हैं। किसी भी जानने वाले को आकर के वो देखना भी पड़ता है, यानी ये मैं नहीं कहना चाह रहा हूँ कि जो मसाइल जानता नहीं उतना काफ़ी नहीं है, उसको हर चीज़ की वैल्यू वो जानकारी भी होना ज़रूरी है। एक एक ईंट की भी जो है क्या वैल्यू बनती है, घर है, दुकान है, जो भी चीज़ है, वो मुकम्मल तरीके से एक अमाउंट होता है कि इतने लाख की प्रॉपर्टी है इनके पास। अब उसके पास तकसीम करने के लिए जाते हैं, तकसीम तो ऐसे कर दिया अब हमने, अब उसके बाद दुकान है, उसके मान लीजिए वैल्यू 4 लाख है, बेटे का हिस्सा बन रहा है 3,50,000। अब इसको 50,000 देना है, अगर वो लेगा दुकान तो 50,000 देगा, इसमें से कोई भी लेंगे तो जितना जायद हो रहा है उतना दूसरे को देना पड़ेगा। ये सब हिसाब बना करके तकसीम किया जाता है। देखिए अभी दूसरा मसला, हाँ, किस चीज़ की? हाँ, अब अगर कोई छोटा है, कोई भी छोटा है, बाप के मरने के बाद छोटा है वो, तो उसको कहते हैं यतीम। जो अभी बालिग नहीं हुआ है तो उसको क्या कहते हैं? यतीम कहते हैं। यतीम का मतलब ये, तकसीम तो हमने कर दिया, ये इसका इतना पड़ता है, उसी वक्त तो हो गया पूरा मुझे, लेकिन अभी उसके हवाले तो नहीं कर सकते क्योंकि बच्चा अभी छोटा है। तो तरीक़ा वो, फिर यतीम के मसाइल आते हैं। अभी ये फ़राइज़ के मसाइल तो ख़त्म हो गए यहाँ तक, अब दूसरा मसला कैसा आएगा? यतीम का, क़ुरान में इसको भी अल्लाह ताला ने तफसील से बयान किया यतीम का मसला। यतीम दो तरह के होते हैं, एक तो बाप का इंतकाल हुआ, बाप के पास कुछ माल नहीं था, बच्चा गरीब है, अब उसकी परवरिश की जिम्मेदारी जो भी उठाएगा, पूरा खर्चा उठाएगा उसका, अल्लाह ताला के यहाँ उसका बड़ा ऊँचा मकाम। दूसरे होता है यतीम है लेकिन बाप काफ़ी माल छोड़ के गया हुआ है, तो अब वो गरीब मिस्किन में नहीं आता है, मालदार यतीम कहते हैं इसको, जो भी उसकी निगरानी करेगा, यानी उसकी और उसके माल की देखभाल करेगा, उसका भी अल्लाह ताला के यहाँ बहुत ऊंचा मकाम है। ऐसा नहीं कि अब उसको ऐसे ही छोड़ देना है, तकसीम का मतलब ये है कि उसको ऐसे ही छोड़ना, नहीं, तकसीम करने के बाद उसकी देखभाल की जिम्मेदारी आती है, जो उसके वली होंगे उसकी देखभाल करेंगे। अगर वो नहीं तैयार हो रहे हैं, दूसरा कोई भी आदमी सरपरस्त बन करके उसकी देखभाल करेगा, जो भी करेगा, और पूरी ईमानदारी के साथ उसके पैसे का पूरा एक हिसाब रखेगा, और उसके बालिग होने के बाद जब उसके अंदर इतनी समझ बूझ आ जाए कि अब वो उस माल को खुद संभाल सकता है, बालिग होना भी इसमें काफ़ी नहीं होता है, इसमें रुश्द कहते हैं, यानी अब इतना आ जाए कि वो उसको संभाल सकता है, तब उसके हवाले कर दिया जाएगा पूरा माल, कि ये तुम्हारा माल था, इसको अगर तिजारत है तो और आगे बढ़ाया, हमने आगे बढ़ाया तो इतना हो गया अभी ये, लेकिन है किसका? तुम्हारा है, वो उसके हवाले कर देगा। ठीक है, दूसरी मिसाल लेते हैं हम, बीवी का इंतकाल हुआ, शौहर है, दो बेटे हैं, एक बेटी है, माँ है, शौहर का हिस्सा 1/4, अभी बेटा भी है और बेटी भी है, इसलिए क्या कहेंगे? इन सब को मिला करके बाकी मिलेगा। माँ का हिस्सा 1/6, ये मुतय्यन। अभी हमने इतना ही पढ़ा है, लेकिन अब हम तकसीम करके आपको दिखाते हैं ये कैसे जो है तकसीम करके, दो मिसालों में, एक दिखाया, एक मिसाल ये दिखा रहा हूँ आपको।
यहाँ पे इसको असली मसला कहते हैं, 24 से होगा ये 24। बहुत आसान है ये, अगर आप उसको पहचानना चाहेंगे। मैंने 24 लिखा, 12 जो है 12 से ही हो जाएगा, ये 24 से भी होगा लेकिन उतना लंबा जाने की ज़रूरत नहीं है, 12 से भी हो जाएगा। ये 6 और 4 असल देखते हैं, 1/4, 1/6, तो 6 और 4 का अगर आप एलसीएम निकालेंगे तो 12 आएगा, 12 जो असल एलसीएम निकालना रहता है हिसाब के लिहाज से, लेकिन उतना सब करने की ज़रूरत नहीं है आपको। जो अभी कह रहा हूँ उतना नोट कर लीजिए, कितना आएगा ये 12, यानी बगैर हिसाब के भी पहचान में आ जाता है ये, वो हम जब पढ़ाएंगे जब आएंगे वहाँ पे तो बताएंगे आपको, बगैर हिसाब किए भी आ जाता है ये जो, तो ये 12 आएगा। हम सिर्फ तकसीम करके आपको दिखाना चाह रहे हैं, ये कैसे आता है अभी उसको बताने का हमारा इरादा अभी इस दर्स में नहीं है। अब हमें तकसीम करना है 12 को इन पर, तो ज़ौज का हिस्सा 1/4 है, कितना आएगा 3, यानी इसी नीचे वाले से तकसीम करना है इसको। उसके बाद 1/6 आएगा 2, दोनों को हमने जोड़ दिया तो ये 5 हो गया, 5। 12 से इसको निकाल दिया तो 7 बचा, पहले भी 7 बचा था, इसमें भी 7 बचा हुआ है। ये 7 जाएगा 2 बेटे और 1 बेटी को, कैसे तकसीम करते हैं अब उसे देख लीजिए। कोई भी एक तरीका फर्ज कर लीजिए आप, हाँ 10 लाख 6 लाख, हाँ 12,000 रख दूँ, हाँ मैं आसानी रखना चाह रहा हूँ ताकि जो है वो क्योंकि जो है अभी क्या हमको सिर्फ तरीका जानना है और कुछ नहीं जो है। 10 में भी आएगा वो, कोई मुश्किल नहीं है, 10 में भी जाएगा, बस 7 का एक ही मसला होगा थोड़ा सा आगे चल करके। अगर ऐसा आदत छोड़ कर सोच के रखें जो 7 से भी आसानी से आ जाए तो बेहतर है, वो ऐसा होता हो। फिलहाल 12 मान के चलते हैं, 12 ये तरीका, 12,000 ही रखते हैं, ज़्यादा लंबा भी नहीं रखते। ज़ौज का हिस्सा निकालना है, 3 हमने लिख दिया उसका हिस्सा, और ये इस 12 को नीचे लिखेंगे, पहले से हमने आपको पहले ही बताया कि जो ऊपर आएगा उसी को नीचे रखेंगे तकसीम करने के वक्त। अब इससे हमको तकसीम करना है, तो ये हुआ 1,000, उसका हिस्सा आया 3,000, शोहर का हिस्सा हुआ 3,000, माँ का हिस्सा हुआ 2,000, सेम वैसे ही आ जाएगा। अभी बाकी बचा हुआ है 7,000, 7,000 ही बाकी बचेगा ना, हाँ उसी 7,000 को अभी हमें तकसीम करना है 2 बेटे और 1 बेटी को, वो तकसीम कर रहे हैं। हमने आपसे कहा कि बेटों को 2 बेटियां मान लीजिए, तो अब ये 2, 2, 4 हो गए और 1, 5, ये हम 5 अब इसको मान करके तकसीम कर देंगे, 7,000 ही है नहीं, और ये 5, एक हुआ ये 24, 1 बेटी का हिस्सा हुआ 1,400, इसी का दुगना कर लीजिए 2,800, 1 बेटे का 2,800। अब तकसीम करने के बाद आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि किसको कितना हिस्सा मिलता है असल में। अब देखिए शोहर का हिस्सा सब में ज़्यादा है, हाँ शोहर का हिस्सा सब में ज़्यादा है तकसीम करने के बाद। उसके बाद बेटे का हिस्सा, और अगर एक ही बेटा होता तो और ज़्यादा मिलता था, लेकिन चूंकि 2 बेटे हैं तो कम हो जाए, जितने ज़्यादा होते जाएंगे उतना हिस्सा भी कम होता जाएगा तकसीम के बाद उनका। जो माँ का भी 2,000 उसको मिलता, जबकि 1/6 है लेकिन 2,000 उसको मिलता। ये 12,000 मान करके 12 लाख मानेंगे तो इतना ही फर्क हो जाएगा कि ये हाँ हाँ
3,000 की जगह पे 3 लाख हो जाएगा, ये 2 लाख हो जाएगा, बस वही फर्क आएगा आपको। अदद बड़ी कर देंगे तो ये ज्यादा हो जाएगा। हाँ, खाली खाली बेटियां, देखिए बेटा नहीं है, शौहर है मान लेते हैं, और 3 बेटियां, और माँ को मांग के चलेंगे, किसी को भी मानेंगे आगे जाएगा मसला, या तो बचेगा। अभी हम इस पढ़े नहीं है, असल में इसमें बच जाएगा अभी थोड़ा सा। बेटा जब रहता है तो बचता नहीं है, बाप को भी लाएंगे तो बचेगा नहीं उसके बाद, और ज़्यादा भी नहीं होगा, जो अभी परेशानी होगी तकसीम के लिहाज से, इसमें बचेगा। इनको 2/3 आएगा, ये 1/4 आएगा, इसलिए बच जाएगा अभी। 1/3 होता तो बचता नहीं था। 3 बेटियां हैं, माँ और बाप को लेके चलेंगे तो सही आ सकता। माँ का हिस्सा 1, 3 बेटियों का 2/3, बाप का भी 1/6, बाप बाकी भी, लेकिन बाकी बचेगा नहीं। जब ये मसला करेंगे हम तो मसला 6 से होगा। 1, 1 और ये 4, इनका हिस्सा ये बनेगा। अब ये 4 को 3 बेटियों में तकसीम करना रहेगा। हिस्सा पहले हम निकाल देंगे जितना भी ये आएगा, फिर 3 से उसको तकसीम करेंगे। अब देख लीजिए, अब कोई भी आप तरीका फर्ज कर लीजिए। कितने लाख? 6,000 फर्ज कर लेते हैं ताकि तकसीम करने में आसानी रहे, या 60,000। कितना आया माँ का हिस्सा? 10,000। बाप का हिस्सा भी उतना ही आएगा। अब बेटियों को तकसीम करना है, बेटियों का हिस्सा जो है वो 4,000 है। ये 2 निकाल देंगे तो कितना बचा हमारे पास? 4,000 बचेगा। बेटियों का 4,000 है, 40,000, 4,000 कर रहा हूँ, ये तो 60,000 है ना, 6,000 तो है नहीं, 40,000 बेटियों का है, वो हमें 3 में तकसीम करना है। जो पूरा पूरा तकसीम नहीं होगा, आखिर में थोड़ा सा बचेगा। तो एक बेटी का हिस्सा होगा 333 जी। सबका ऐसे ही दे देंगे, वैसे ही लिख देंगे। तैंतीस पैसा, किसी एक को 34 पैसा दे देंगे, पूरा हो जाएगा। इस तरह से ऐसे ही सारी बेटियों का आएगा। ये उसके तकसीम का तरीका। हम फिलहाल क्या चाह रहे हैं, इस पर जोर दें कि किसको कितना हिस्सा मिलता है, क्योंकि अगर हिस्सा देने में गलती करेंगे
तो ये तकसीम करने का तरीका कितना भी अच्छा होगा तब भी गलत हो जाएगा। तकसीम करना तो आजकल कैलकुलेटर बैठ करके आप कर ले सकते हैं आसानी से, कोई उसमें कुछ करना नहीं है, मुश्किल नहीं है। लेकिन मेन क्या है, आपको हिस्सा सही देना है, हर एक का जो हिस्सा बनता है वो हिस्सा उसको सही देना है। जी अब आप अपनी तरफ से बोलिए मसला, मैं लिखूंगा और उसके बाद ये तय करेंगे किसको कितना हिस्सा मिलेगा, जो भी आपके जहन में आता है, जैसे भी आता है कि किसी आदमी का इंतकाल हुआ, किसी औरत का इंतकाल हुआ, फलां फलां रिश्तेदार हैं, आप बोलते जाइए। जी हाँ, उक्ते शफीका, जी और क्या, और भी कोई रिश्तेदार बोलना हो तो बोलिए, कोई मसला नहीं। ओम सबको खत्म करना है तो बीच में आप लिख दीजिए, उसके बाद लिख देता हूं, तकसीम कर देंगे ऐसे ही लिख करके। हाँ, जोज का हिस्सा, हाँ हाँ जी, उख्ते शकीका और उख्ते लियाब को ख़त्म कर दिया बाप ने, तो कुछ नहीं इनको। माँ का हिस्सा 1/6, बाप का हिस्सा और बाकी। अब आपको तकसीम करना है तो ये 6 आएगा, 1/2, 3, 1/6 एक, और बाकी बचेगा 2। अब चाहे 6,000 मानिए, चाहे 6,00,000 मानिए, चाहे 12 मानिए, जितना भी मानेंगे तकसीम बहुत आसान है ये, क्योंकि इसमें कहीं कसर नहीं आएगा तकसीम करते हुए। जितना भी रहेगा, 6 करोड़ भी रहेगा तब भी 6 करोड़ में से 3 करोड़, 1 करोड़, 2 करोड़, 6,00,000 है, 3,00,000, 1,00,000, 2,00,000। ये जी, और कोई मसला बोलिए अपनी तरफ से। भाई बहन, दो भाई एक बहन, हाँ उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक बहन, उख्ते शफीका, हाँ। और ये दो भाई हो गए, एक बहन हो गए, हाँ और कोई है? नहीं, अभी लिखे तो सब खत्म हो जाता, मैंने कहा ना आपको, अगर बहन भाई हैं और आपने आप लिख दिया तो सब ख़त्म हो जाएंगे, इब्न लिख दिया सब ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए अब इन्हीं को तकसीम करना चाह रहे हैं तो इब्न नहीं लिख सकते, अब नहीं लिख सकते, जो अब इसी को मान के चलते हैं। ये असल में हिस्सेदार नहीं है, ये इसमें कोई भी ऐसा नहीं है जिसका हिस्सा हो। अक्षकीक के होने की वजह से, सगे भाई होने की वजह से बहन को भी हाफ नहीं मिल सकता, ये उसके साथ शरीक होगी जो भी है। अब हमको पूरा मसला जो तकसीम करना है इनके लिहाज से ही तकसीम करना, क्योंकि कोई हिस्सा नहीं है। तब देखिए, ये दो भाई, एक भाई को हम दो भाई मान लेंगे तकसीम करते हुए, ये दो भाई, दो बहन कह रहा हूँ, दो बहन मान लेंगे, ये दो बहन, ये दो बहन और एक बहन ये है। अब पूरे कितने हो गए? 5। 5 में से 2-2 दो दो भाइयों को और एक बहन को। अब तरीका आप कुछ भी मान लीजिए, कितना मानेंगे बोलिए, हाँ 10,000। पांच,
भाई का हिस्सा हुआ 4,000 2,000। ये थोड़ा सा मान करके हुआ, जितना भी चाहेंगे आप मान लेंगे, उसी लिहाज से तकसीम होगा ये पूरा। अब एक सवाल था कि एक भाई पागल है, तो क्या पागल होने की वजह से उसका हिस्सा उसे नहीं मिलेगा? ऐसा कुछ नहीं है मामला शरीयत में, पागल है तब भी उसका हिस्सा हो सकता है, कभी सही हो जाए। जैसे हम छोटे बच्चे का भी हिस्सा निकाल देते हैं, लेकिन उसकी निगरानी दूसरा कोई करेगा, वैसे ही इसके माल की भी निगरानी जो है ये अकल वाला वही करेगा, लेकिन उसका अपना हिस्सा। हाँ जी, ये एक बड़ा मसला रहता है। जिस वक्त कारोबार शुरू करते हैं उसी वक्त उस मसले को हल कर लेना चाहिए। अगर सही से तरीका तकसीम करना चाहते हैं तो क्या होना चाहिए, पहले ही मामले को तय कर लेना चाहिए। अभी जो सवाल है, मैं इस सवाल की 3 शक्लें हैं, मैं अलग अलग करके बयान करता हूँ आपके सामने। ये जो सवाल है ये, क्योंकि ये हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा होता है हिंदुस्तान में और लोग उसका ख्याल नहीं करते हैं, तो परेशानियाँ आती हैं उसकी वजह से। जो अभी बाप है, बाप का अपना एक कारोबार है, 3 शक्लें जो कहा हमने आपको, 3 शक्लें बता रहा हूँ। पहली शक्ल ये है कि बाप का अपना कारोबार है, कारोबार बाप का है, कोई बेटा उसमें शरीक नहीं है, कारोबार पूरा के पूरा बाप का है। लेकिन जो बड़ा बेटा हुआ तो ये बेटा बाप का हाथ बटाने लगा, वो भी दुकान पे जाता है, तिजारत जो भी दुकान भी मान लेते हैं, कोई और चीज़ की भी हो सकती है। एक शक्ल ये है, तो भी कुछ बेटे छोटे थे कुछ बड़े थे, तो जो बड़े थे वो दुकान पे जा कर के हाथ बटाने लगे, वो भी उसमें काम करना शुरू किए, कारोबार को उन्होंने भी बहुत मेहनत करके आगे बढ़ाया। ये एक शक्ल है, इस शक्ल में पूरा के पूरा कारोबार किसका है, बाप का। बाप के इंतकाल के बाद पूरा कारोबार तरीके की हैसियत से तकसीम किया जाएगा, जिसका जितना हिस्सा बनता है वो जो है उसका हिस्सा होगा। अलबत्ता ये है कि अगर छोटे हैं कुछ तो उनके भी हिस्से की जिम्मेदारी दूसरे पर ही आएगी, उसको यतीम की किफालत करने वाला कहा जाएगा, उसका बड़ा अजर व सवाब होगा अगर पूरी अमानतदारी के साथ मामले को निभाएगा वो जो। हाँ जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, पूरा जो है कारोबार किसका है वह, इसीलिए हमने कहा 3 शक्लें हम इसीलिए बताना चाह रहे हैं आपको। ये बहुत ज़रूरी होता है ये कि इस चीज़ को समझा जाए कि वो पूरा के पूरा किसका है, बाप का। बेटे ने सिर्फ बाप का साथ दिया, बेटे का अपना उसमें कुछ नहीं। जी हाँ, मेहनत उसने किया, बाप का साथ दिया, ये बड़ा मसला होता है। इसीलिए बाप को भी उस चीज़ को समझना चाहिए कि ख़ास तरीके से ऐसे मौके पर जबकि और भी दूसरे बेटे हैं और दूसरे बेटे कुछ और काम कर रहे हैं और एक बेटा उसके साथ लगा हुआ है, उसी काम में लगा हुआ है, तो हाँ हाँ ये भी बेटियाँ भी रहती हैं, तो क्या है अब ये जो बेटा लगा हुआ था साथ में उसको उसके लिहाज से बाप को सोच करके पहले से ही। लेकिन जब तक वो बाप के नाम पे है, सब कुछ बाप का है, वो पूरा के पूरा तरीका बनेगा और सब में उसके हिस्से के लिहाज से तकसीम होगा। ये समझना चाहिए बाप को कि बेटे ने, जब इस बेटे ने मेरे साथ ये किया है और मेरे साथ लगा रहा है, तो उसके लिहाज से वो उसको ज़िंदगी में उसके जो ये है उसके लिहाज से इसको, अब दूसरी शक्ल बता रहा हूँ आपको, उसमें वो आ जा सकता है आसानी से। 3 शक्लें हैं जो हमने आपसे कहा। दूसरी शक्ल ये है कि बाप और बेटे दोनों मिलकर के काम कर रहे हैं लेकिन पार्टनरशिप के लिहाज से काम कर रहे हैं। जो कारोबार है उसका, वो कारोबार पूरा के पूरा आधा बाप का और आधा
बेटे का, ये हुआ पार्टनरशिप या 1/4 के लिहाज से, यानी इसमें 1/4 बेटे का जो पार्टनरशिप है उसके लिहाज से और 3/4 बाप का, जो जिस जो भी हिस्सा जिस अंदाज से भी बना लेंगे उस हिसाब से होगा, इसको कहते हैं पार्टनरशिप के लिहाज से काम कर रहा है। अब बाप का जब इंतकाल होगा तो 1/4 जो बेटे की पार्टनर, जो बेटे की मिल्कियत है, ओनरशिप है, वो तरीके में नहीं आएगी, वो उसका अपना है। अब 3/4 या अगर हाफ हाफ के लिहाज से था तो हाफ हिस्सा ही तरीका बनेगा और उसी में से इसको भी मिलेगा और दूसरों को भी तकसीम किया जाएगा और आधा इसका सेपरेट होगा, अलग से जो है उसमें किसी और का हिस्सा नहीं बनेगा। ये उसकी दूसरी शक्ल, समझ में आई? हाँ, पहली शक्ल टोटल मिल्कियत किसकी है? बाप की है। दूसरे में पार्टनरशिप के लिहाज से काम किया है और हिंदुस्तान में आम तरीके से ऐसा होता नहीं है, बाहर मुल्कों में होता है लेकिन यहाँ पे नहीं होता है। जिन जगहों पे लोग जानते हैं इनको कि जो है कैसे तकसीम किया जाता है तरीका और उसके मसाइल को जानते हैं तो वहाँ ज़िंदगी में ही उसका इंतज़ाम करते हैं, उसी के लिहाज से काम करते हैं तो परेशानी नहीं होती है। वो बेटा उसमें लगा हुआ था तो उसका हिस्सा बनता है, उसमें कोई शुबा नहीं, लेकिन बाप को ज़िंदगी में ही क्या करना चाहिए उसे? पार्टनरशिप के लिहाज से। पार्टनरशिप असल में ये भी होती है कि बाप की पूरी जायदाद, पूरा माल उसका है और बेटे की मेहनत है, तो इसको मुजारबत कहते हैं। मुजारबत के लिहाज से कर लेना चाहिए, यानी एक आदमी का माल होता है और एक आदमी की मेहनत होती है, उसके बाद जो भी प्रॉफिट आता है उस प्रॉफिट के लिहाज से उन दोनों में वो डिवाइड होता है, इसको मुजारबत कहते हैं अरबी में। ये भी पार्टनरशिप है, जो है यानी पार्टनरशिप की एक शक्ल है जो है, ये भी बेटे ने कुछ नहीं लगाया है लेकिन उसको बाप को उस वक्त मुतय्यन कर देना चाहिए कि जो भी प्रॉफिट आ रहा है उसमें आपका इतना हिस्सा रहेगा, जो तरीके में नहीं आएगा वो आपका रहेगा। दूसरे बेटे दूसरा काम कर रहे हैं, ये बेटा बाप के साथ लगा हुआ है तो उसके साथ ये चीज़ होनी चाहिए। ये दूसरी शक्ल थी। तीन सूरतें कहा था आपसे, टाइम हो गया है तो उसको मुकम्मल कर देता हूँ, लेकिन तीसरी शक्ल ये है कि उसकी कई औलाद हैं, बाप की कई औलाद हैं, बेटा बेटी जो है, और चंद जो है उसके साथ काम में जुड़े हुए हैं और कई काम भी हैं, यानी ऐसा नहीं कि सिर्फ एक दुकान है बल्कि कई काम भी हैं। एक दुकान है, कई फैक्ट्री है, कई खेत है, कोई बाग है, एक बेटा बाग की रखवाली करता है, बाग की देखभाल करता है, जो भी होता है उसकी ज़रूरत होती है वो देखता है, एक बेटा दुकान पे बैठता है, एक बेटा जो है फैक्ट्री को जो है संभाले हुए, अलग अलग काम बांट करके इस तरह से कर रहे हैं। कुछ ऐसे भी हैं जैसे बेटियां हैं वो घर में हैं, वो इसमें शरीक नहीं है काम में जो है, या छोटे हैं तो वो पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहे, वो काम में कोई शरीक नहीं हुए। कभी ऐसा भी हो जाता है इसी तरह के मसाइल में जो ये तीसरी शक्ल है कि बस जो औलाद होती है उसका ख़र्चा भी बहुत होता है, यानी किसी को मेडिकल कराया, 1 करोड़ रुपया देख करके एडमिशन हुआ, अब ये सब पूरा 1 करोड़ कब निकलेगा? जब वो डॉक्टर बन करके आ जाएगा तो सबसे पहले 1 करोड़ तो निकालेगा वो, जो भी यानी 1 करोड़ तो अभी मैंने आपको सिर्फ एडमिशन के लिए कहा, अभी आगे भी खर्चे उसके होंगे, बहुत सारे खर्चे, जबकि दूसरे भाई सब उसमें लगे हुए थे, कोई ये संभाला था, कोई वो संभाला था, कोई वो संभाला। ये तीसरी शक्ल है, बाप ने किसी के लिए भी कुछ भी मुतय्यन नहीं किया जो हिंदुस्तान में आम तरीके से होता है, लेकिन अलग अलग जो दुकान पर था उसकी मेहनत कुछ और, जो फैक्ट्री में था उसकी मेहनत कुछ और, जो बाग में था उसकी मेहनत कुछ और, यहाँ से कुछ और प्रॉफिट हुआ, यहाँ से कुछ और हुआ, वहाँ से कुछ और हुआ, और कुछ ऐसे थे जिन पर सिर्फ खर्च हुआ है और वो भी मामूली रकम हो, खाने पीने की हद तक तो उतना कोई सोचता नहीं है, लेकिन
ऐसा खर्च जो लंबी रकम है, बहुत मोटी रकम है और वो बाद में उसको फायदा पहुंचाने वाली है। आप शरीयत के लिहाज से देखेंगे तो ये सब जब बाप अगर मुतय्यन ना करके दे दे उनको तो ये तरीके में पूरा चला जाएगा। और वो बेटा भी जो आराम से अभी डॉक्टर बन के अच्छा कमा भी रहा है, उसको भी हक बनेगा कि बैठ जाए कि भाई बाग में मेरा भी इतना हिस्सा बनता है और देना है उसको। ये चीज किसको सोचना है? बाप को सोचना है और जिंदगी में इसे सोच करके मसले को हल कर लेना चाहिए कि जो मसले के जानकार हैं उनको बैठा करके मसले को पहले उसी लिहाज से जिंदगी में सोच लेना। ये चंद बातें थी, वक्त हो गया इसलिए हम जाना चाहते हैं, फिर इंशाल्लाह आइंदे हफ्ते मिलेंगे। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।